उत्तराखंड जैसे हरे भरे जंगल में एक प्यारा सा बंदर पेड़ पर खूब फांद रहा था। वहीं पास में एक हुआ शेर नदी पर पानी पीने आया। उसका चेहरा मासूम ले। तभी पानी से एक सुंदर मछली बाहर आई और बोली, मानस वो प्यारे शेर, खुदा मछली रोज नदी से छोटी मछलियां पकड़कर शेर को खिलाने लगी। शेर खुश होकर बोला, मानस तुम मेरी सगी